वैद्य जी करनाल द्वारा आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। आप सदा निरोगी रहें, सदा सुखी रहें, यही हमारी हमारी चैनल की कोशिश है। आज जो आपने पूछा है, मौसम बदल रहा है, जुकाम हो रहा है, जुकाम के कारण होने वाली खांसी भी हो रही है, दवाइयाँ लेने से ठीक नहीं हो रही, तो क्या करें? देखिए, मुलट्ठी गुलबनक्शा असली होना चाहिए और अजवाइन देसी। देखो, इनको आपस में मिलाकर बराबर बराबर लेनी है। सब चीज़ें आपस में मिला लें, मुलट्ठी वगैरह पीस लें अच्छी तरह से, या पिसी पिसाई ले लें। 1.5 ग्राम दवा, लगभग 1.5 ग्राम के करीब प्रातः सायं गुनगुने पानी से, मतलब मामूली गर्म पानी से खाएं। नज़ला, जुकाम, इन्फ्लुएंजा के लिए अधिक बहुत ज़्यादा गुणकारी है। जुकाम के कारण होने वाली खांसी भी इसको प्रयोग करने से दूर हो जाती है। यह आप नाश्ते के आधे घंटे बाद और शाम को खाने के आधे घंटे बाद ले सकते हैं, और शाम को खाने से पहले भी ले सकते हैं आधा घंटा, जैसे आपको अच्छी लगे। बाकी अपने डॉक्टर या वैद्य की सलाह कर लीजिए। जहाँ से आप खरीदेंगे पंसारी की दुकान से, उनकी भी सलाह कर लीजिए, अच्छी होती है। मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को लाइक शेयर व सब्सक्राइब करते रहें, ताकि सबका फ़ायदा हो, सबका भला हो। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।